नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हमें बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, इस वजह से हम कंबल को लपेट लिए हैं अपने ऊपर। तो बने रहिए वीडियो के साथ, वीडियो को एंजॉय करते रहिए। आज हम लोग बाइक राइड करने वाले हैं जौनपुर के गाँव में, और आपको दिखाते हैं कि जौनपुर का गाँव कैसा होता है। हमारे वाराणसी गाँव के जैसा ही है या फिर उससे डिफरेंट है। तो बने रहिए वीडियो के साथ, वीडियो को एंजॉय करते रहिए और देखते हैं कि जौनपुर का गाँव कैसा है। दोस्तों फिलहाल में इस वीडियो में इतना ही। हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है। तब तक के लिए जय हिंद।